हेलो मिस्टर सुरेश जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर सुरेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको कोई चाहने वाला तहे दिल से याद कर रहे हैं। आप एक बार किंतु समय निकालकर फोन को रिसीव करें, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर सुरेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।